कुछ लोगों के ऐसे कमेंट्स आए थे कि जब भी हम अपने कॉल पे बात करते हैं तो हमें फालतू की आवाज़ें ज़्यादा सुनाई देती हैं या आवाज़ जो है वो ब्रेक हो करके आती है। तो उसके लिए मैंने एक नेटवर्क की रिकॉर्डिंग पहले ही सेटिंग बता रखी है, तो वीडियो आप वहाँ से जा कर के देख लेना। अगर वहाँ से सॉल्यूशन नहीं होगा दोस्तों, तो आपको करना क्या है, अपने आप को डायलर में चले जाना है और किसी एक नंबर पे कॉल कर लेना है। जैसे कॉल मैं लगाऊंगा तो कॉल लगाने के बाद दोस्तों आपको ऊपर से स्वैप करना है। स्वैप करोगे तो आपको यहाँ पे देखो मिलेगा ये माइक मूड, ठीक है। इस माइक मूड पे आपको टिक करना है और देखिए यहाँ स्टैंडर्ड लिखा रहेगा, तो इसको आपको वॉइस फोकस पे करके रख देना है, ठीक है। जैसे आप वॉइस फोकस पे कर दोगे तो आपको जो है इधर उधर की आवाज़ें ज़्यादा, अगल बगल की ज़्यादा साउंड्स आते हैं वो आपको नहीं आएंगे। जिनसे आपकी बात हो रही होगी वो उन्हीं की आवाज़ बस आपको सुनाई देगी। तो दोस्तों इसी तरह की वीडियो मैं आपके लिए लेकर के आता रहता हूँ, तो फॉलो करना ना भूलें।